Everyone, in this video we're just going to talk about everything, the introduction from carbohydrates to a general information about what is the basic classification of carbohydrates, so that you guys can understand the basics of all the identification tests we are going to go for carbohydrates. And then we are going to go into the detail of this whole product, whole chart, and at the end of the class you will be assured of what test you have to go for. For example, we'll start with an example that, for example, you are in a laboratory or just experimenting something and you have a unknown sample and you have to identify that if that sample do contain carbohydrate or not. If carbohydrate is present in that substance or in that stock, whatever product you have, which type of carbohydrate do you have? For example, which type of carbohydrate am I talking about? All the classifications I'm going to tell you first, just to leave a little brief discussion about it, and then we're going to go into the end product, that what can be there as a product in that sample. So we're going to go for all the tests, and at the end of the class I'm going to go and give you a mnemonic in order to remember all the tests, and it's going to be super duper easy, so don't freak out. So the first things first, what is carbohydrate? It's a very, very simple thing. Carbohydrates are actually carbo and hydrates. That means hydrates of carbon. For example, I am actually taking carbon and I am actually hydrating them into water. So I am putting water into carbons. That is hydrated carbon. So what are my carbohydrates? They are actually hydrated carbons. First point. Second point, which is actually the difficult definition of carbohydrates, and that is, they are, now listen to the definition very carefully, because from that we're going to drive the whole thing. They are actually aldehydes or ketones of polyhydroxy alcohol. They can be aldehyde or ketones of polyhydroxy alcohol. Why am I using the word polyhydroxy here? Not only alcohol. That means the alcohol which I'm going to use as a substrate to make it in a aldehyde or ketone group in order to form a carbohydrate is going to be polyhydroxy. That means it would have more than one OH groups. It's going to have more than one OH groups. Okay, for example, the minimum, the basic substrate which I'm going to use for this is going to be glycerol. The formula for glycerol is going to be CH2OH, CHOH, CH2OH. Okay, ab yahan pe, this is a glycerol ka formula. Now, this is an alcohol which is polyhydroxy, because we have multiple hydroxyl groups over here. Point number one done. Glycerol. The definition I actually informed here is that polyhydroxy alcohol ka aldehyde ya ketone group. That actually means, for example, I'm going to go and make it into, agar main iska aldehyde group bana deti hun, the point number one you have to remember here very, very nicely is aldehyde group is always going to be on carbon number one. Point number one. So, agar I'm attacking this carbon number one, I'm going to make an aldehyde group. Aldehyde group is like this, for your convenience. Theek hai? Ye aldehyde group hota hai. So, for example, agar maine ise ye bana diya, yahan pe. So, what happens is, if I'm going to convert this polyhydroxy alcohol into an aldehyde group, the aldehyde group is going to be my, on carbon number one pe, maine use aldehyde group mein convert kar diya. Theek hai? The four bonds here, that means carbon number one pe, it would be my aldehyde, and the name of this would be what? Glycerol aldehyde, because I'm driving it from glycerol. So glycerol aldehyde, and this is gonna be my ketone group. For example, I'm converting this into ketone group. The point number two you have to remember is, in order to convert anything into ketone, you have to attack on carbon number two. So carbon number two pe maine jab attack kiya, to I actually derived my ketone group here, and that is this ketone group. So that means, if I'm going to talk about, if I want to identify a structure is given to you guys and you have to identify that it's aldehyde or ketone, what you're going to do, you're going to actually see for carbon number one and carbon number two. That's it. Point number one done. Now, general formula kya hoga carbohydrates ka? Very simple, very easy. It is actually carbohydrated carbons, right? So that means equal number of carbon leke main equal number of hydrogen molecules dal dungi. So the general formula is going to be CnH2O N. Now let's talk about classification, the very easy peasy cheesy things. The first things you have to remember on the basis of classification is that I'm going to classify carbohydrates on the basis of what? I'm on the basis of simple, that is on the basis of monomers. For example, अगर मैं मोनोमर्स के बेसिस पे करती हूँ, द वन इज मोनोसेचराइड. मोनोसेचराइड हैव ओनली वन मोनोमर, ठीक है? दैट मीन्स ओनली वन सब यूनिट इज गोना बी देयर.
देन यू हैव योर डाइसैचराइड. डाइसैकेराइड्स में यू हैव टू मोनोमर्स, दैट मीन्स दो कोई भी सब यूनिट्स मिलके बना रहे हैं. एंड देन यू हैव ओलिगो. ओलिगो मीन्स यू हैव 3 to 10 मोनोमर्स. एंड देन यू हैव पॉली. पॉली में यू हैव ग्रेटर देन 3 और ग्रेटर देन 10. ठीक है, यहाँ तक डन हो गए. आई जस्ट नाउ वॉन्टेड टू गो इन टू द डिटेल्स. फॉर एग्जाम्पल, मैंने सैम्पल दिया था और मैंने सैम्पल में मुझे आइडेंटिफाई करना है कि वट इज़ दैट, इज इट गॉन बी मोनो डाई. अब कार्बोहाइड्रेट पॉजिटिव आ गया, अब मुझे पूरे एंड तक जाना है कि ये है क्या. तो वट एम गोन डू, आई जस्ट वॉन्ट टू क्लासीफाई मोनोसेक्राइड्स अगेन इन टू दिस. सो नाउ मोनोसेक्राइड्स आर द वंस विच डू ओनली डू हैव वट, दे जस्ट हैव दिस वन मोनोमर, वन सब यूनिट. What is the simple substrate that is used in order to form the basic carbohydrate? Glycerol. ठीक है, this is the substrate we are going to use, जो मैंने earlier example में किया. The second question, what is the simplest carbohydrate to exist in the world? Glyceraldehyde and dihydroxyacetone. ठीक है, because they were C3. इससे minimum carbon का हमारे पास कोई monosaccharide और कोई carbohydrate exist नहीं करता. Now the classification of monosaccharides is going to be on the basis of number of carbon atoms. On the basis of carbon atoms. For example, अगर 3 carbon atoms होंगे, 4 carbon atoms होंगे और 5 carbon atoms होंगे और 6 carbon atoms होंगे. ठीक है, so for that I do have this one second. I do have this thing. ठीक है, for example, we are gonna have this triosis. अगर मैं यही चीज़ को, अगर for example I'm talking about here triosis पे, C3 पे, तो उसका aldehyde क्या होगा हमारे पास? Glyceraldehyde. And उसका कीटोन क्या होगा? डाइहाइड्रोक्सी एसिटोन. देन आई एम गोना गो फॉर अबाउट टेट्रोसिस. अगर C4 होगा हमारे पास तो उसके एल्डिहाइड वुड बी रीथ्रोस एंड कीटोन वुड बी रीथ्रोस. पॉइंट नंबर टू रिमेंबर ओवर हियर, इफ आई एम गोना टॉक अबाउट एल्डिहाइड्स, आई एम गोना अटैक ऑन कार्बन नंबर 1. इफ आई एम गोना टॉक अबाउट कीटोन, आई एम गोना अटैक ऑन कार्बन नंबर 2. इफ आई एम गोना टॉक अबाउट एल्डिहाइड, आई एम गोना लेबल दैम एस OSE, रीथ्रोस, राइबोस, ग्लूकोस, मैनोस. इफ आई एम गोना टॉक अबाउट कीटोन ग्रुप, आई एम गोना लेबल इज दैट यूलोस, ULOSE वुड बी एट द एंड, जैसे रिथ्रुलोस, राइबुलोस, ज़ाइलुलोस, सेडेहेप्टिलोस. अंडरस्टूड? आर वी देयर? नाउ ऑन द बेसिस ऑफ मोनोसेक्राइड्स आई डू हैव दिस क्लासिफिकेशन विच आई एम डन राइट नाउ. वट्स ऑन द बेसिस ऑफ डाइसेक्राइड्स? ऑन द बेसिस ऑफ डाइसेक्राइड्स नाउ आई वॉन्ट टू आइडेंटिफाई द कॉन्सेप्ट ऑफ रिड्यूसिंग एंड नॉट रिड्यूसिंग, बिकॉज दैट इज वॉट्स गोना मेक द फॉर्म ऑफ माई टेस्टिंग प्रोसीजर. अब रिड्यूसिंग नॉन रिड्यूसिंग क्या बोला है? सो फॉर दैट वी हैव टू रिमेंबर दैट फॉर एग्जाम्पल रिड्यूसिंग क्या होता है? जब भी हमारे पास कोई भी स्ट्रक्चर होगा, ठीक है, रिड्यूसिंग मीन्स के जब भी हमारे पास कोई भी ग्लूकोज है या कोई भी कार्बोहाइड्रेट का स्ट्रक्चर होगा, चाहे वो पॉलीसेक्राइड हो, चाहे वो डाइसेक्राइड हो, चाहे वो मोनोसेक्राइड हो, उस पूरे स्ट्रक्चर में डू आई हैव एनी फ्री फंक्शनल ग्रुप सो दैट इट कैन एक्चुअली बी रिड्यूस्ड और कैन हेल्प इन रिड्यूसिंग अदर पीपल. रिड्यूसिंग शुगर्स आर डोज हु कैन बी रिड्यूस्ड, राइट? फॉर रिडक्शन पर्पज दे नीड टू हैव अ फ्री फंक्शनल ग्रुप. दे दैट इज वाई दे आर नोन एज रिड्यूसिंग शुगर्स. नाउ इफ आई एम सेइंग द स्टेटमेंट ऑल मोनोसेक्राइड्स आर रिड्यूसिंग शुगर्स, इज दैट राइट और रॉन्ग? दैट इज राइट. द रीजन इज मोनोसेक्राइड्स एक ही यूनिट से बनता है. फॉर एग्जाम्पल, ये भी तो मोनोसेक्राइड्स है ना मेरा. अगर ये मेरा मोनोसेक्राइड है, ये एक ही यूनिट से बना है, इसमें कोई हमारे पास अटैचमेंट नहीं है, कोई बॉन्ड नहीं है, इसके पास फंक्शनल ग्रुप है? है. कीटोन है. क्या ये फ्री है? फ्री है. तो दैट मीन्स मोनोसेक्राइड्स के पास जो फंक्शनल ग्रुप होता है दैट इज़ नॉट बॉन्ड टू एनीबडी, सो दैट इज़ वाई ऑल मोनोसेक्राइड्स आर रिड्यूसिंग. When I'm talking about disaccharides, disaccharides are a little bit trickier over here. Why? Because now what happens? In order to identify any of the bond here, just a simple trick would work here. Do not ratify anything. Just simple trick would work here. That for example, if I'm talking about maltose, ठीक है, disaccharides 3 होते हैं हमारे पास, maltose, example sucrose and lactose. I'm taking an example of maltose. Maltose is made up of 2 glucose unit. अब मुझे एक बात बताओ, glucose aldehyde group है, ऐसा ही है. ठीक है, पहले तो ये आइडेंटिफाई करना है कि एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल होगा और ये 2 ग्लूकोज का मॉलिक्यूल होगा. ये दोनों मिलके बनाएंगे मेरे पास माल्टोस. ठीक है, इसके पास भी कार्बन 1 पे एल्डिहाइड होगा, इसके पास भी कार्बन 1 पे एल्डिहाइड ग्रुप होगा. ठीक है, नाउ द बॉन्ड इन माल्टोस इज विच वन? 1:4. नाउ व्हाट हैपेंस, यहाँ का कार्बन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, मेरा फंक्शनल ग्रुप किस पे था? 1 पे है. ये मेरा फंक्शनल ग्रुप है, ये भी मेरा फंक्शनल ग्रुप है. बॉन्ड किस पे बना? मेरा बॉन्ड बना यहाँ पे माल्टोस का अल्फा 1:4, मतलब यहाँ का
वन कार्बन यहाँ के फोर्थ कार्बन के साथ बॉन्ड बनाएगा. अब आफ्टर मेकिंग दिस बॉन्ड, नाउ टेल मी विच फंक्शन इज माई फंक्शनल ग्रुप, एनी ऑफ द फंक्शनल ग्रुप फ्री हियर? येस इट इज़ फ्री. विच वन? कार्बन वन का फ्री नहीं है बिकॉज उसने बॉन्ड में हेल्प किया था. कार्बन टू, कार्बन जो दूसरा मॉलिक्यूल है ग्लूकोज का, उसके कार्बन वन पे जो मेरे पास है फंक्शनल ग्रुप वो फ्री है. दैट मीन्स माल्टोज इज रिड्यूसिबल. दैट मीन्स कि हम कौन सा मोनोमर ले रहे हैं, ठीक है, उस पर डिपेंडेंट है. दूसरा, हम बॉन्ड कौन सा बना रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, लेट्स टॉक अबाउट हेयर लाइक दिस, ठीक है. वेन आई एम टॉकिंग अबाउट दिस, माल्टोज में हमारे पास 1:4 बनेगा, ठीक है. तो दैट मीन्स हमारे पास एक का एल्डिहाइड ग्रुप फ्री था, दैट इज़ वाई इट इज़ रिड्यूसिंग. वेन आई एम टॉकिंग अबाउट सुक्रोस, सुक्रोस किससे बनता है? सुक्रोस हमारे पास बनता है, अगर मैं सुक्रोस, तो नाउ फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम टॉकिंग अबाउट फ्रक्टोज एंड ग्लूकोज ओवर हियर, दैट मेक्स एक्चुअली माई सुक्रोस. अब सुक्रोस में फ्रक्टोज का मुझे पता है दैट दिस इज एन एल्डिहाइड कीटोन ग्रुप. कीटोन ग्रुप किस कार्बन पे होता है? हमारे पास C2 पे होता है. तो हमारे पास सपोज अगर 6 हैं यहाँ पे whatever, तो हमारे पास यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप होगा. और ग्लूकोज का हमारे पास जितने भी सपोज 6 हैं, हमारे पास यहाँ होगा, ठीक है. तो फॉर एग्जाम्पल नाउ यू हैव टू सी दैट सुक्रोज में बॉन्ड कहाँ बनता है? 1:2 का बनता है. तो यहाँ का पहला कार्बन, ठीक है, यहाँ का पहला कार्बन, सपोज द सिचुएशन आई हैव मिक्स्ड इट अप, आई एम रियली सॉरी, ग्लूकोज यहाँ आएगा, फ्रक्टोज यहाँ आएगा. यहाँ का पहला कार्बन वुड बी इंटरैक्टिंग विद यहाँ का दूसरा कार्बन. अब एज अ रिजल्ट ऑफ विच, कोई फंक्शनल ग्रुप फ्री है मेरे यहाँ पे? नहीं है, नहीं है. तो दैट मीन्स सुक्रोज इज नॉन रिड्यूसिंग बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे उसके पास खुद के पास कोई ऐसा फंक्शनल ग्रुप नहीं है जो दूसरों को रिड्यूस कर सके, ठीक है. नाउ दिस हैज बीन द कॉन्ट्रीब्यूशन एंड द क्लासिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ दिस. नाउ आई एम गोना क्लासिफाई पॉलीसेक्राइड्स ओवर हियर. पॉलीसेक्राइड्स आर वेरी सिंपल टू क्लासिफाई, दे आर गोना बी होमो और हेट्रो. होमो आर द वंस जिनमें एक ही बेचारे होते हैं मोनोमर्स, फॉर एग्जाम्पल एक ही मोनोमर जैसे ग्लूकोस होता है स्टार्च में. And what about the hetero? Heteros are gonna be those. अब homo और hetero के नाम कैसे याद रखेंगे? Homo are gonna be those जो हमें बहुत daily life में याद रहते हैं, जैसे cellulose, starch, glycogen. They are homo polysaccharides. While I'm talking about my hetero polysaccharide, I'm gonna remember that by hyaluronic acid, which is the skincare product which mostly girls use. तो वो एक मुश्किल नाम है जो कि स्किन केयर प्रोडक्ट में होता है. तो दैट इज़ गॉन बी हेट्रो, राइट? सो दैट इज हाउ आई एम गॉन रिमेंबर दैट. तो दिस वॉज ऑल द थिंग्स. नाउ आई एम गॉन गो फॉर द टेस्ट्स. अब टेस्ट के लिए मैं क्या करूँगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग एंड दिस इज वॉट माई क्लासेज आर गॉन स्टार्ट. नाउ बिफोर मूविंग टूवर्ड्स द टेस्टिंग थिंग, आई जस्ट वॉन्ट टू मेक श्योर दैट वी आर गॉन गो फॉर आर साथ में ही वी आर गॉन गो फॉर अ नोमोनिक, ठीक है. एंड फॉर अ नोमोनिक, ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद इट. नाउ लेट्स जस्ट पे अटेंशन ओवर हियर. फॉर एग्जाम्पल वी हैव दिस वन solution over here, random solution, theek hai. The first things we're going to go for, so now the first test I'm going to start with is going to be my unknown test. Agar for example mere paas koi unknown solution hoga, what I'm going to go for the Mollisch test. Mollisch test hamare paas kya karega? It is a test jisme hum log ek alpha naphthol substance use karte hain, and I'm going to go into the details of the substances later. I'm going to show you the slides too, but what we add alpha naphthol in the presence of sulfuric acid, and agar wo positive aata hai, that is the violet color comes, agar purple ring color aata hai, that means there is carbohydrate. But if agar purple color nahi aata, that means there is no carbohydrate present, theek hai. Yahan se sorted out ho gaya. Abhi tak mujhe ye pata hai ki carbohydrate positive hai, ye nahi pata ki mono hai, di hai, poly hai, starch hai, cellulose hai, glycogen hai, glucose hai, galactose hai, lactose hai, maltose hai, mujhe koi idea nahi hai. But at the end of the cycle I want to know ki aisi kaun si oligo hai, mono hai, di hai to kaun sa hai. Okay, so if Mollisch is positive by giving us a purple color, that means we have our carbohydrate there. Now what we are going to do is we are going to perform us carbohydrate pe iodine test. आयोडीन टेस्ट हम जब परफॉर्म करेंगे, तो हमने एक दफ़ा याद है 11-12 में केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल में वी यूज टू डू पोटैटो स्लाइड्स एंड वी गोना पुट द आयोडीन एंड दैट बिकॉज ऑफ द स्टार्च प्रेजेंस वो हमें ब्लू ब्लैक कलर देता था, ब्राउनिश ब्लैक कलर देता था. सिमिलरली दिस हैपेंस ओवर हियर. इफ फॉर एग्जाम्पल द कार्बोहाइड्रेट दैट स्टॉक सोल्यूशन जो मेरे पास सैम्पल सोल्यूशन है, हम गोना एड आयोडीन इन टू इट. अगर स्टार्च होगा तो कौन सा कलर होगा? ब्लू कलर होगा, ब्यूटिफुल. बट ऑन द प्रेजेंस ऑफ डिफरेंट, जैसे फॉर एग्जाम्पल डेक्सट्रिन होगा तो पर्पल कलर देगा, रेड ग्लाइकोजन होगा तो रेड कलर देगा. तो ऑन द बेसिस ऑफ दिस, अगर सपोज कर उसने रेड कलर दे दिया, पर्पल दे दिया, ब्लू दे दिया, दैट मीन्स है तो पॉलीसेक्राइड ना, मेरी लाइफ सॉर्टेड हो गई. दैट मीन्स अब मेरे पास आगे जाने की नीड ही नहीं है. बट इफ फॉर एग्जाम्पल आयोडीन डज नॉट चेंजेस इट कलर, वॉट आई एम गोना डू राइट नाउ, अब क्या करूँगी मैं? तो अब मैं आयोडीन अगर नेगेटिव आ जाता है, अगर रेड है तो डेक्सट्रिन होगा, और अगर रेड है तो डेक्सट्रिन होगा, और अगर पर्पल होगा तो वो ग्लाइकोजन होगा.
अब अगर फॉर एग्जाम्पल मेरे पास नेगेटिव आया तो व्हाट आई एम गोना गो फॉर डूइंग इट, अगर मेरे पास ये नेगेटिव टेस्ट आया तो दैट मीन्स बचा क्या, पॉली तो रूल आउट हो गया. अब मेरे पास बेनेडिक्ट टेस्ट, हम सेकंड टेस्ट करेंगे बेनेडिक्ट टेस्ट, दैट मीन्स पॉलीसेक्राइड्स तो सॉर्टेड आउट हो गया हमारे पास. अब हम कौन सा टेस्ट करेंगे इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई कि मोनो है या डाई. तो फॉर एग्जाम्पल मैंने बेनेडिक्ट टेस्ट किया. बेनेडिक्ट टेस्ट क्या करता है, दिस इज द मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन इन एग्जाम्स. बेनेडिक्ट टेस्ट इज अ वेरी नाइस टेस्ट. उसमें हम क्यूपरिक सल्फेट यूज़ करते हैं, कॉपर सल्फेट का एक टाइप होता है, एंड दैट एक्चुअली व्हेन रिएक्शन अकर्स, अगर वो मोनो या डाई होगा तो ऑन द बेसिस ऑफ कि वो रिड्यूसिंग है या नॉन रिड्यूसिंग है, इस क्वालिटी को हमने प्रूव करना है. क्योंकि हमें पता है कि सारे मोनो रिड्यूसिंग है और डाई भी तकरीबन दो हमारे पास रिड्यूसिंग है, सिर्फ एक सूक्रो से नॉन रिड्यूसिंग था हमारे पास. तो फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास वो बेनेडिक्ट टेस्ट जब क्यूपरिक से क्यूपरिक सल्फेट में हो जाता है तो दैट गिव्स अस अ ऑरेंज कलर. क्यूपरस सल्फेट के बारे में मैं थोड़ा बेनेडिक्ट के बारे में डिटेल में और बताऊंगी, दैट इट गिव्स नॉट ओनली द रेड और ऑरेंज कलर, वो हमें एक ग्योर देता है. ग्योर हमने पढ़ा था, रिमेंबर दिस ग्योर, विप ग्योर हमने पढ़ा था अपने लाइफ में, रिमेंबर, जो हमारे पास वेवलेंथ होती है. तो जितनी ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन होगी उतना ज़्यादा हमारे पास कलर होगा, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड. अगर हमारे पास कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होगी तो रेड कलर होगा. बेनेडिक्ट डन. अगर बेनेडिक्ट पॉजिटिव आया तो व्हाट डज इट शोज, इट शोज कि हमारे पास रिड्यूसिंग है. रिड्यूसिंग मतलब या तो मोनो है या रिड्यूसिंग डाई है. अगर नहीं आया पॉजिटिव तो क्या होगा, नॉन रिड्यूसिंग डाई से क्रेडिट, दैट इज सूक्रो से. हमने क्या किया, हमने इस जो हमारे पास नेगेटिव आया, हमने क्या किया, हमारे पास फॉर एग्जाम्पल नेगेटिव आया तो हमने सूक्रोस पता चल गया. अब सूक्रोस का क्या करेंगे, मुझे पता है वो नॉन रिड्यूसिंग है, मैंने उसे हाइड्रोलिसिस कर दिया. मुझे पता है जब मैं सुक्रोज की हाइड्रोलिसिस करूँगी तो मुझे दो चीज़ें मिलेंगी, अभी मैंने बताई थी, ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज. जब मैं हाइड्रोलिसिस करूँगी, जब सुक्रोज को मैं तोड़ूंगी तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज बन जाएगा. अब अगर तोड़ने के बाद आफ्टर हाइड्रोलिसिस मैं बेनेडिक्ट सॉल्यूशन का टेस्ट डालती हूँ उसमें, तो क्या वो पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा. अब पॉजिटिव आना चाहिए, राइट, क्यों, क्योंकि अब मेरे पास ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों रिड्यूसिंग आ गए, राइट, दोनों रिड्यूसिंग है तो दोनों मुझे पॉजिटिव कलर देंगे. दैट मीन्स दैट फॉर्म्स अ कन्फर्मेटरी टेस्ट हियर, दैट अगर आफ्टर हाइड्रोलिसिस बेनेडिक्ट टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है तो दैट मीन्स वो सब्सटेंस जो था वो सुक्रोज था, क्योंकि पहले तो नेगेटिव था बेनेडिक्ट क्योंकि वो नॉन रिड्यूसिंग था. मैंने उसको तोड़ा, रिड्यूसिंग में कन्वर्ट किया, अब मैंने बेनेडिक्ट किया तो पॉजिटिव आया. वेरी गुड. अगर मेरे पास बेनेडिक्ट टेस्ट पहले ही पॉजिटिव आ गया था तो मेरे पास तीन ऑप्शंस थे, या तो मेरे पास था कि वो मोनो होगा, ठीक है, ये रहा. अगर बेनेडिक्ट टेस्ट फॉर एग्जांपल था तो मेरे पास कॉमन सेंस था कि या तो मेरे पास वो पॉजिटिव, कॉमन सेंस है कि या तो वो मोनो होगा, लेकिन मोनो भी कौन सा, ग्लूकोज, गैलेक्टोज, फ्रक्टोज कौन सा, और अगर डायसेक्राइड रिड्यूसिंग तो लैक्टोज होगा या माल्टोज होगा. फॉर दैट आई एम गोना गो एंड टेस्ट व्हाट, आई एम गोना टेस्ट देयर बॉन्ड्स. मुझे पता है कि अब मैं एल्डिहाइड और कीटोन्स पे काम करूँगी. कैसे काम करूँगी, आई एम गोना गो फॉर बारफोर्ड्स टेस्ट, ठीक है. बारफोर्ड्स टेस्ट क्या करेगा, बारफोर्ड टेस्ट हम जब उसे मिक्स करते हैं तो बारफोर्ड्स टेस्ट हमें मोनोसेक्राइड्स और डाइसेक्राइड्स को डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प करता है. अगर मोनोसेक्राइड होगा तो वो विद इन 3 मिनट्स में रिजल्ट लेकर आएगा, और अगर डाइसेक्राइड्स होगा तो रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, माइंड दैट, बट आफ्टर 3 मिनट्स आएगा. तो व्हाट इज द प्रिकॉशन वी हैव टू टेक इन दिस सॉल्यूशन, इन दिस टेस्ट, दैट 3 मिनट्स के विदिन अगर रिजल्ट आएगा तो दैट इज बारफोर्ड्स इज पॉजिटिव, 3 मिनट के बाद पॉजिटिव आएगा तो बारफोर्ड्स इज नेगेटिव. अगर वो पॉजिटिव आता है बारफोर्ड्स, इसका मतलब क्या है कि वो मोनोसेक्राइड्स है. मोनोसेक्राइड्स अभी गैलेक्टोज को हम साइड में रखते हैं क्योंकि वो काइंड ऑफ आइसोमर है ऑफ ग्लूकोज. तो राइट नाउ हम फोकसिंग ऑन फ्रक्टोज एंड ग्लूकोज ओनली. तो अगर मेरे पास ग्लूकोज या फ्रक्टोज का ऑप्शन बचा, और अगर बारफोर्ड्स नेगेटिव है यानी कि रेड प्रेसिपिटेट्स अगर नहीं बने, तो मेरे पास क्या ऑप्शन बचा, डाइसेक्राइड, कौन सा, माल्टोज एंड लैक्टोज. अब मेरे पास ऑप्शन है कि भाई मेरे पास जो रेड प्रेसिपिटेट बचा था अब मैं क्या करूं. अब मुझे आइडेंटिफाई करना है कि मुझे इतना पता चल गया कि इतने भरे सैंपल से कार्बोहाइड्रेट के मेरे पास इतना सॉल्यूशन आ गया कि ये मोनोसेक्राइड है, ग्लूकोज है या फ्रक्टोज है. अब आखिरी टेस्ट हैं दो जो मैं करने वाली हूँ, तो ये सबर का इम्तिहान है. तो सबर सेल्फिनोव्स के तरीके से हम याद रखेंगे, ठीक है. सेल्फिनोव्स टेस्ट हम करेंगे, और सेल्फिनोव्स टेस्ट करने के बाद वी आर गोना सी हियर सेल्फिनोव्स टेस्ट के बाद कि वो हमें एक चेरी रेड कलर देगा. जितना सबर हम ज़्यादा करते हैं उतना प्यारा कलर आता है, राइट. सो चेरी कलर एक बहुत खूबसूरत कलर आएगा, आई एम गोना शो यू इन द स्लाइड्स. अगर वो फ्रक्टोस ऑन, ये कैसे डिफ्रेंशिएट करेगा, दिस एक्चुअली सेल्फिनोव्स टेस्ट जो होता है रिएक्ट्स ऑन द बेसिस ऑफ के एल्डिहाइड या कीटोन को आइडेंटिफाई करता है. तो फ्रक्टोस क्या है, कीटोन ग्रुप है. एल्डिहाइड हमारे पास ग्लूकोज है, तो ऑन द बेसिस ऑफ के ग्लूकोज है या फ्रक्टोज है, इट्स गोना अटैक ऑन दैट. सेल्फिनोव्स पॉजिटिव आएगा तो दैट मीन्स वो फ्रक्टोज है, सेल्फिनोव्स नेगेटिव आएगा तो दैट मीन्स वो ग्लूकोज है. बात खत्म.
अब हमारे पास एक बात रही थी कि हमने हमने जब बारफूड्स किया था और वो नेगेटिव आया था, दैट मीन्स या तो वो लैक्टोस है या माल्टोस है डाइसेक्राइड्स. तो अब हम उन दोनों में कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि वो लैक्टोस है या माल्टिस है? तो वी आर गोना गो फॉर आर ओसोजोन टेस्ट. ओसोजोन टेस्ट इज द ब्यूटिफुल टेस्ट ऑफ ऑल ऑफ दैम. वी यूजली डू नॉट परफॉर्म इट इन द लैब्स बिकॉज ऑफ द रीजन, बिकॉज वहाँ पर क्रिस्टल्स बनाने होते हैं, जोन्स बनाते हैं. ओसा लेयर की तरह हम लोग क्रिस्टल्स बनाते हैं. तो ऑन द शेप ऑफ द क्रिस्टल्स आई एम गोना शो यू इन द स्लाइड्स. अब वी आर गोना आइडेंटिफाई कि लैक्टोस है या माल्टोस है. अगर चुरैल टाइप कलर आते हैं, वी ऑलवेज कॉल इट पाउडर शेप्ड और हेड जॉग शेप्ड, तो दैट इज बेसिकली दे आर कॉल्ड हमारे पास लैक्टोस. लेकिन अगर सनफ्लावर शेप्ड ब्यूटिफुल मीठे मीठे क्रिस्टल्स आते हैं तो आई गोना कॉल दैम माल्टोस. दिस इज द स्लाइड. नाउ लेट्स कम टू द निमोनिक. कमिंग टूवर्ड्स द निमोनिक, दिस इज मुल्तान इज बिग बट हैज सम जोन्स. ठीक है, सिंपल. हम ये पूरा चार्ट इसे याद करेंगे. कैसे? यू आर गोना लेबल दैम. हाउ यू गोना लेबल दैम? हमारे पास एक कार्बोहाइड्रेट सोल्यूशन आया, हमने मॉलिश टेस्ट को नंबर वन सोल्यूशन बोला. ठीक है, वन टेस्ट वी एक्चुअली परफॉर्म वॉज मॉलिश टेस्ट. ठीक है, सो नंबर वन इसे लेबल करेंगे वन. सेकेंड टेस्ट वी परफॉर्म्ड आयोडीन. आयोडीन के बाद हमने क्या परफॉर्म किया? बेनेडिक्ट. बेनेडिक्ट के क्या हमने परफॉर्म किया? बारफूड्स. यू आर गोना लेबल दैम ऑन योर चार्ट. बारफूड्स के बाद हमने कौन से परफॉर्म किया? हमने कहा कि बारफूड से पहले हम सुक्रोज को निपटा देते हैं, तो हमने हाइड्रोलिसिस को नंबर फाइव दिया. हाइड्रोलिसिस के बाद हम फिर से यहाँ पे आ गए, हमने सेल्विनोस टेस्ट किया नंबर सिक्स एंड ओसाजोन नंबर सेवन. ऑन द बेसिस ऑफ दिस आई हैव अ निमोनिक हियर विच इज मुल्तान इज बिग बट हैज सम जोन्स. मुल्तान से मोलिश टेस्ट आ जाता है, पहला वाला टेस्ट. फिर हमने मोलिश टेस्ट के बाद क्या किया? आयोडीन टेस्ट किया. आयोडीन टेस्ट से हमने क्या आइडेंटिफाई किया? कि पॉलीसेक्राइड है या नहीं है, बात खत्म. बी से हमने बेनेडिक टेस्ट किया. बेनेडिक टेस्ट से हमें इतना पता चल गया कि सुक्रोस है, नॉन रिड्यूसिंग या रिड्यूसिंग वाली चीज़ें. अगर पॉजिटिव आया बेनेडिक तो हमने कौन सा किया? बारफूड्स. बारफूड्स टेस्ट करने के बाद हमने बारफूड्स टेस्ट में हमें पता चल गया कि मोनोसेक्राइड है या डाइसेक्राइड है. एच से हाइड्रोलिसिस. हाइड्रोलिसिस हमने सुक्रोस की थी इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई कि वो कन्फर्मेटरी सुक्रोस है या नहीं है. जब हमने इसे निपटा दिया तो हम कहाँ आ गए? हम फिर से आ गए टू आइडेंटिफाई कि मोनोसेक्राइड से भी कौन सा मोनोसेक्राइड था. तो वी डिड आर सबर का फल टेस्ट विच इज़ आर सेल्विनोफ्स टेस्ट. और जेड से हमने किया ओसाजोन टेस्ट. ठीक है, सिंपल. सो नाउ वी आर गोना गो एंड लुक एट द स्लाइड्स. राइट हैंड, यही है हमारे पास. पहला टेस्ट मोलिश, सेकंड आयोडीन, थर्ड वी डिड आर बारफूड्स, बेनेडिक्ट, फिर बारफूड्स, एंड देन आफ्टर दैट वी डिड हाइड्रोलिसिस, एंड देन आफ्टर दैट वी डिड आर सेल्विनोफ्स, एंड देन ओसाजोन टेस्ट. सिंपल इजी पीजी चीजी. नाउ वी आर गोना गो एंड लुक एट द स्लाइड्स. अब ये देखो बेनेडिक्ट सोल्यूशन में क्या होता है. आई ऑलरेडी टोल्ड यू, पहले से स्टार्ट करते हैं. ठीक है ना, बेनेडिक्ट से पहले हम मोलिश स्टार्ट करते हैं. मोलिश में क्या होता है? हम लोग अल्फा नेप्थोल डालते हैं, एज अ रिजल्ट ऑफ विच वी गेट अ ब्यूटिफुल रिजल्ट. और हमारे पास ये टेस्ट आता है. एक नीचे सा पानी आता है, ऊपर से हमारे पास एक लिक्विड आता है क्लाउडी सा, एंड बीच में पर्पल रिंग आती है. मोलिश के बाद वी डिड आर आयोडीन टेस्ट. आफ्टर डूइंग आर आयोडीन टेस्ट वी गॉट अ रिजल्ट कि हमारे पास पॉलीसेचराइड है या नहीं है. ठीक है, आफ्टर डूइंग आर आयोडीन टेस्ट वी डिड आर बेनेडिक्ट टेस्ट. ये हमारे पास ग्योर की प्रेजेंटेशन आती है, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, ऑन द बेसिस ऑफ कॉन्सेंट्रेशन. ऑन इन बेनेडिक्ट टेस्ट वॉट वी डिड, वी एक्चुअली आइडेंटिफाइड कि वो हमारे पास रिड्यूसिंग है या नॉन रिड्यूसिंग है. सो वी एड बेनेडिक्ट सोल्यूशन. बेनेडिक्ट सोल्यूशन कौन सा होता है हमारे पास? कुप्रस सोल्यूशन होता है, कॉपर सोल्यूशन. आफ्टर बेनेडिक्ट वट वी डिड, एक हमारे पास टेस्ट था सेल्विनोफ्स टेस्ट. सेल्विनोफ्स टेस्ट वो सबर का फल टेस्ट. दिस इज द रिएक्शन हमारे पास. इट वॉज टू आइडेंटिफाई कि कीटोन्स का क्या हो रहा है और एल्डिहाइड्स का क्या हो रहा है. दिस इज द चेरी रेड कलर विच इज गोना अपीयर. ओके, दिस इज नॉट विजिबल, सॉरी. ठीक है, ओके. एंड दीज आर द ब्यूटिफुल क्रिस्टल्स, प्लीज नोट दैम. दीज आर द ब्यूटिफुल क्रिस्टल्स. ये हमारे पास क्रिस्टल्स होते हैं चुरैल टाइप, जो मैंने हेडजॉग का बोला था, जो हमारे पास लैक्टोस से आते हैं. दीज आर द सनफ्लावर क्रिस्टल्स आई वाज टॉकिंग अबाउट. लेट मी ज़ूम इन फॉर यू गाइस. एंड दीज आर द नीडल शेप्ड. ओसाजोन टेस्ट अगर हम ग्लूकोज और फ्रक्टोज के साथ करते हैं तो वो भी पॉजिटिव आता है, उसमें नीडल शेप आता है. बट दोनों ग्लूकोज और फ्रक्टोज का नीडल शेप आता है, तो देर इज नो यूज ऑफ डूइंग ओसाजोन टेस्ट टू आइडेंटिफाई कि ग्लूकोज है या फ्रक्टोज है. ठीक है, बट गैलेक्टोज के हमारे पास और कैसे आएंगे? रोम्बिक प्लेट्स आएंगे. So thank you so much guys, and for any query you can actually comment down, and please don't forget to like, subscribe and comment. Thank you.